आज की इस वीडियो में हम टॉप 5 ड्राई कफ सिरप्स के बारे में जानने वाले हैं, जिसका उपयोग सूखे धसके की खांसी को ठीक करने के लिए लिया जाता है। उनमें सबसे पहले नंबर पर आता है आपका एलेक्स सिरप, जिसको ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। सेकंड है जेडेक्स सिरप, जिसको डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। थर्ड है गिरिलिंटस सिरप, जिसको वर्डेक्स फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। फोर्थ है एस्टाकाइन डीएक्स सिरप, जिसको मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। एंड फिफ्थ है कोरेक्स डीएक्स सिरप, जिसको फाइजर फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। इन सभी सिरप का इस्तेमाल ड्राई कफ यानी सूखे धसके की खांसी को ठीक करने के लिए लिया जाता है।